की अनबॉक्सिंग करते हैं। वाह यार, पीटा भी दिया हमें। चलो इसकी अनबॉक्सिंग। वाह तो बहुत प्यारा है यार भाई। इस कलर्स देखो इसके ऊपर यार, कितने शानदार हैं। और सुना है कि इसके अंदर टाइटेनियम भी है। ये देखो बिल्कुल ब्रांड न्यू सैमसंग का फोन। चलो एक चीज तो बनती है आपके साथ में ही। 1 2 3। चलो इसका करते हैं ड्यूरेबिलिटी टेस्ट।